अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब प्यारे से होंगे। इस गाड़ी का एक मसला हो गया है जो कि सूजो गाड़ी है, 6 सिलेंडर डीजल इंजन। तो इसका मसला मैं आपको बता देता हूँ। इसमें जो है इंजन में आवाज़ आ रही है। तो आवाज़ तो हम चेक कर लेंगे स्टार्ट करके। एक तो आवाज़ आ रही है, दूसरा इसमें बैक कंप्रेशन है, ब्लो बाई है, मतलब ये ब्लो मार रहा है इंजन। तो चेक करेंगे इस इंजन को, खोलना है हमने। जो भी मसला होगा वो हम इंशाल्लाह सेट करेंगे। तो पहले तो चेक करते हैं, देखते हैं कि ये जो आवाज़ आ रही है वो किस चीज़ की है। आपको भी इंशाल्लाह कोशिश करूंगा बताने की। तो चेक किस तरीके से करते हैं वो चल के मैं आपको बता देता हूँ। तो वीडियो आपको अच्छी लगे, इसमें कुछ भी आपको सीखने को मिले, वीडियो को लाइक भी कर देना है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना है ताकि दूसरों को भी इसका फायदा हो सके। चैनल पे नहीं हुआ है, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब भी कर देना। बेल आइकन को ऑल पे क्लिक कर देना ताकि आपको हर न्यू वीडियो की अपडेट मिल सके। चलते हैं। ये इंजन है एच एच वन हो गया या फिर HE1 हो गया, एक ही जैसे होते हैं तकरीबन। करते हैं इंजन को स्टार्ट। तो जिस तरह से हमने चेक किया, इसके साथ पता चल गया है आवाज कौन से सिलेंडर से आ रही है। आवाज जो है 1 नंबर और 2 नंबर से आवाज आ रही है। 1 नंबर में बहुत ज्यादा आवाज है, 1 नंबर से बहुत ज्यादा आवाज आ रही है। तो इस तरफ से भी चेक करवाया मैंने आपको। अभी जो है हमने दोबारा से स्टार्ट करके इंजेक्टर के पाइप ढीले करके, वाकई अगर 1 नंबर से आवाज आ रही है तो इंजेक्टर के पाइप ढीले करने से आवाज कम हो जाएगी। 1 नंबर से हो चाहे 2 नंबर से हो या किसी भी सिलेंडर से आवाज आ रही हो। बहरहाल इस टाइम 1 नंबर और 2 नंबर से आवाज आ रही है। इंजेक्टर के पाइप ढीले करते हैं और देखते हैं आवाज कम होती है या फिर वैसे ही रहती है। स्टार्ट करना गाड़ी को।
जिस तरह से मैंने आपको चेक करवा दिया, ये बहुत ही अच्छा तरीका है। और साउंड टेस्टर से भी चेक करना चाहिए ताकि परफेक्ट जो है, जो फॉल्ट हो वो ही पता चलना चाहिए। तो इंजेक्टर से भी पता चल चुका है, 1 नंबर से आवाज आ रही है इंजेक्टर की तरफ से। ओके, 1 नंबर पिस्टन की तरफ से। खोल लेते हैं इंजन, फिर आपको दिखाते हैं वाकई 1 नंबर है या फिर और है। तो इसने कहीं झूठ तो नहीं बताया। तो खोलते हैं। कचरा मचरा देख लें, कोई आया तो नहीं। चले मजीद चेक कर लेंगे। पहले तो आप यहाँ से मिट्टी चेक करें, कितना ज़्यादा मिट्टी है। तो इस मिट्टी की वजह से भी बड़े मसले बनते हैं इनटेक की तरफ से। मिट्टी एक रेगमाल जैसे काम करती है। और टेपर कवर के बोल्ट सारे ही खोल दिए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हेड चारों तरफ से खुल चुका है, ऊपर से बोल्ट वगैरह मुकम्मल खुल चुका है। तो हेड को उतार लेते हैं नीचे और देखते हैं नीचे की तरफ से। यहाँ पे चेक कर लेते हैं 1 नंबर को। मैं आपको दिखाऊं, यहाँ से देख सकते हैं जो लाइनें पड़ी हुई हैं, यही मसला है इसी का, पिस्टन का। इस तरफ से भी लाइनें हैं। तो 1 नंबर को निकाल लेते हैं और बाकी जो है सारे ही निकालेंगे, चेक करेंगे 1 नंबर का ही मसला है या फिर और भी कुछ मसला है। तो यही पिस्टन सीज है।
अल्हम्दुलिल्लाह सारे ही पिस्टन निकाल दिए गए हैं। तो जिस तरह से मैंने आपको बताया था कि एक नंबर पिस्टन की तरफ से आवाज़ आ रही थी और एक नंबर ही पिस्टन इसमें फॉल्टेड हुआ है। आप देख सकते हैं एक नंबर जो पिस्टन है वो सीज हुआ है। दूसरे पिस्टन भी चेक कर लेते हैं। जिस तरह से ये 2 नंबर पिस्टन हो गया, ये बिल्कुल ठीक है, और 3 नंबर ये भी ठीक है, 4 नंबर भी ठीक है, 5 नंबर भी ठीक है, 6 नंबर भी पिस्टन बिल्कुल ठीक है। बाकी जो 5 पिस्टन हैं वो बिल्कुल ठीक हैं। और इसके अलावा इसके लाइनर भी दूसरे लगने हैं, अंदर से कट चुके हैं लाइनर इसके। और यहाँ से हेड को हमने अच्छे तरीके से चेक कर लेना है, यहाँ से कहीं से क्रैक ना हो, या फिर वैसे तो हमने इसके वाल वगैरह भी निकालने हैं। इसको अच्छे तरीके से नीचे से चेक करना है। ये दिखाने का मकसद ये होता है ताकि आप भी अच्छे तरीके से चेक किया करें हेड को। ठीक है, वो मसला है पिस्टन की तरफ से, मगर ये चीज़ें भी चेक करना ज़रूरी है। ओके, यहाँ से हेड को भी हमने चेक किया है, जो कि हेड भी सही नहीं है, इसकी सीटें भी सही नहीं है और इसकी गैड भी सही नहीं है। तो यहाँ से पहला नंबर मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें, इनमें ऑयल चेक करें। ये देखें, ये भी ऑयल है इसमें, अंदर इसके अंदर भी ऑयल था और इसके अंदर भी ऑयल था, इसके अंदर भी ऑयल था, इसके अंदर कुछ कम था, इसके अंदर बहुत कम था ऑयल, और इसमें जो है ऑयल ज़्यादा था और यहाँ पे नहीं है ऑयल। इधर देखें, ये भी ऑयल है। तो अगर ये काम नहीं किया जाएगा तो ऑयल जो है दोबारा से ये कम करेगी। तो ये दिखाने का मकसद ये होता है ताकि आपको भी इसके बारे में पता चल सके। ओके, इसमें भी ऑयल है। और अगर मैं दिखाऊँ मैं आपको, ये देखें, इसमें प्ले आप चेक करें, सारे ही इसके गैड डलने हैं। इंजन को करेंगे मुकम्मल फिटिंग। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी बन चुकी है। अगर आप फिटिंग की वीडियो देखना चाहते हैं, बहुत जल्द मेरे चैनल पे अपलोड हो जाएगी और डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा। अभी के लिए ओके, अल्लाह हाफ़िज़। इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलना, और चैनल पे न्यू है, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब भी कर देना, बेल आइकन को ऑल पे क्लिक कर देना ताकि आपको हर न्यू वीडियो के अपडेट मिल सके।